إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماں اور بہنوں جمعہ کے اس رات کے پروگرامز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے دو تین ماہ سے تقریباً یعنی دو تین مجالس سے امہات المؤمنین رضی اللہ عنہم ان کی سیرتوں کا ایک سلسلہ جاری ہوا جو کہ تسلسل سے آ رہا ہے اور گزشتہ مجلس میں اماں عائشہ رضی اللہ عنہا کی سیرت شاید وہ بھی تیسری بیٹھک ہے دو ہو چکے ہیں شاید تو یہ تیسری بیٹھک ہے ہماری تو یہ چل رہی ہے جس میں بہت سی باتیں خاص کر امت کو وہ جو کہ خواتین کی نسبت سے دین پہنچنے کا اور دینی لحاظ سے سیکھنے کا جو کچھ علم پہنچا وہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی سیرت میں ہمیں ملتا ہے اسی وجہ سے میں نے تھوڑا تفصیلی طور پر آپ سے ذکر کیا جس کے اندر ہم نے پڑھ لیا ہے کہ ان کی پیدائش نکاح مدینہ روانگی ہجرت پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے رخصتی ہو کے گھر کو آ جانا اب یہاں سے وہ زندگی شروع ہوتی ہے جو میاں بیوی کی زندگی یا ازدواجی زندگی یا شادی شدہ زندگی کہلاتی ہے اب اس ٹاپک کو چھیڑنے سے پہلے آج کا جو عنوان ہے وہ عنوان کو میں نے اس لیے رکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اماں عائشہ رضی اللہ عنہا سے بے انتہا محبت کرتے تھے تو گویا نخرے بھی اٹھاتے تھے اور یہ اتنی لاڈلی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نخرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم برداشت بھی کرتے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھارتے بھی تھے اور ساتھ ساتھ ایک سب سے بڑی بیوٹی یہ تھی کہ یہ کم سنی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آئی جیسا کہ میں بیان کر چکا ہوں 6 سال میں نکاح ہوا اور 9 سال میں رخصتی ہوئی اور 10 سال سے ان کی ازدواجی زندگی شروع ہو گئی شادی شدہ زندگی شروع ہو گئی اور 18 سال میں بیوہ ہو گئی وفات ہو گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تو یہ سب سے کم سن آنے کی وجہ سے عموماً جو تعلیم جو ذہین جو فطانت تھی وہ ہمیں کسی اور ازواج میں نظر نہیں آتی دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک واحد بی بی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کہ کنواری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا ورنہ جتنی بیویاں تھیں سب کے سب آلریڈی نکاح ہو چکے تھے یا تو متعلقہ تھی یا تو بیوہ تھی ان کو اللہ کے رسول نے نکاح کیا یعنی پہلے وہ شوہروں کو دیکھ چکے تھے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آئی
बाद में उम्महातुल मोमिनीन बनी। लेकिन अम्मा आयशा की ब्यूटी सबसे अहम यह है कि ये कंवारी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में आई, तो इस हैसियत से भी इनके इज्जत एहतराम में ज़्यादा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते थे और इनकी परवाह ज़्यादा रखते थे। लेकिन अदल बराबर करते थे। अदल एक चीज़ है, दिल की मोहब्बत एक चीज़ है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे कि अल्लाह दिल का मामला तो मेरे हाथ में नहीं है, इंसाफ का मामला मेरे हाथ में है, मैं अपनी बीवियों के दरमियान इंसाफ करता हूँ, लेकिन दिल की मोहब्बत का मामला मेरे हाथ में नहीं है, इसमें कुछ ज़्यादा ही आयशा की मोहब्बत है, अल्लाह तो माफ़ कर दे, ये मेरे बस की बात नहीं है। तो दिल का जो ताल्लुक़ होता है ना, वो बिल्कुल ही दूसरा होता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने किसी मुसलमान पर अगर दो या तीन या चार बहनें बैठी हुई हैं, नाराज़ हो जाएंगी, लेकिन क्या है, क्या करना है, हदीस का शरीयत का मसला है, बताना पड़ता है। फ़र्ज़ कीजिए अगर कोई दो तीन चार वाला मामला हो तो शरीयत ने शौहर को इतना ही मुकल्लफ़ किया है कि वो सामने का अदल बराबर करे, उतने कर सकता है वो। किसी बीवी से ख़ास लगाव है तो उसको तोड़ नहीं सकता, वक्त बराबर तकसीम करके दे, पैसा बराबर तकसीम करके दे, खाना पीना बराबर तकसीम करके दे, इतना ही तो कर सकता है, उसके हाथ में उतना ही है। लेकिन दिली ताल्लुक, दिली रग़बत, ये दरअसल किसी से बड़ी हुई है तो अल्लाह माफ़ करने वाला है। जैसा कि अल्लाह के रसूल खुद दुआ किया करते थे कि ऐ अल्लाह, मैं आयशा से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ लेकिन इस मामले में मैं बेबस हूँ, इस मामले में क्या है, मेरे हाथ में नहीं है, बाकी ये अदल जो है वो बिल्कुल बराबर बराबर करूँगा। तो अदल तो करते थे। तो इस हैसियत से हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़्वाजी ज़िंदगी में एक अनोखा किरदार नज़र आता है, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा और अल्लाह के रसूल का। एक तो लाडली थी, दूसरे एजाज थे तो ज़हीन भी थी, और इल्म सीखने का जज्बा ज़्यादा था, तो वो अल्लाह के रसूल से हर मामले में कुछ ना कुछ सवाल करती थी। मैं कहता हूँ ना, अगर सिर्फ इस नज़रिए के तहत सीरतों को खंगाला जाए तो आसानी से 500 सफहात की किताब लिखी जा सकती है, अम्मा आयशा ने कितने सवाल किए। अब मेरे पास तो है ही नहीं उतना वक्त और मैं उतनी तैयारी भी करके नहीं आया हूँ, तो जितना कुछ जहन में है वो मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन है बहुत से सवाल जो कि उन्होंने ज़िंदगी भर अल्लाह के रसूल से किए, और कभी कभी बग़ैर किए भी अल्लाह के रसूल ने बताया, मोहब्बत थी तो सवाल करके खुद बताते थे, और कभी कभी तरबियत के लिए हाथ से भी बात सवाल कर देते थे, जिसके अंदर क्या है, बहुत से जवाबात वो मिल जाते थे जो बाद में उम्मत मुस्लिमा के लिए एक सरमाया बन गए। भाई अभी बैठे ना भाई, उनको आखिरी में देते, चाह पी लगे चलेगा तो मैं क्या कहूँ, बद में अकेला बोलूँ हैं, चाह उनको आखिरी में देते, अच्छा दे दलो मैं रो क्या, तो कहाँ से बद्दुआ संभाल नहीं सकता, पूरे मिल को दिए तो वो भी अकेला मसला है, तो दे दलो ऐसे उसे दे दलो, कौन भी बद्दुआ वगैरह करो ना बाबा, चाह पी लो, सुने तो वो समझे। तो गर्ज के मैं बता रहा था, तो इसी वजह से मैंने ये सवाल जवाब का एक सेक्शन रखा कि आज का उनवान क्या है, अम्मा आयशा पूछती हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देते हैं। ये उनवान के तहत चंद सवाल मैं जहाँ तक वक्त अब जो मौजूद है उसमें ज़िक्र करूँगा। आप लोग भी इसे एक क्लास की शक्ल लीजिए, बयानिया नहीं दर्स की शक्ल लीजिए, ताकि आप लोगों को भी सवालात याद हो जाएं और आपको भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट फ़ायदा हो जाए। और ख़वातीन से भी गुजारिश है कि थोड़ी सी तवज्जो दे के सुने, कोई मत भाई उनको भी चाय पेश कर दो, ख़वातीन को इनको देखो, उनको नहीं दिए तो अच्छा नहीं, उनको देखो, उनको बोलो चाय पी लो, समझ से सुनो करो। हाँ, तो अब क्या है, तो सवालात का जो सिलसिला है इसमें आम तौर पर जो अहम और बहुत बड़े सवालात मशहूर हैं उनसे शुरू करता हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा फरमाया, अम्मा आयशा साथ में थी, घर का मामला था या कोई मजलिस थी, और मजलिस भी आम तौर पर ऐसे हुआ करती थी कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा हुजरा यानी कमरा मस्जिद नबवी की दीवार दोनों ऐसे अटैच थी, ऐसे मिले हुए थे, अज़वाज मुतहरात के सब के हुजरे ही ऐसे ही मिले हुए थे। तो जैसे ही पर्दा उठाते तो एक पांव इधर रखते तो एक पांव हुजरे में होता, इसीलिए हमें वो हदीस समझने में बड़ी आसानी होती है
जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ की हालत में भी अपने सर को अम्मा आयशा की तरफ देते तो वो तेल और कंघी कर दिया करते थे। मस्जिद में एतिकाफ होना है ना, मस्जिद आबाद में तो एतिकाफ चला जाता है ना, शर्त है मस्जिद। हाँ, वांतुम आकिफूना फिल मसाजिद, मस्जिद शर्त है। तो अब मस्जिद में अम्मा आयशा चले जाए कंघी कर सकती हैं? नहीं, ऐसा था कि पूरा यहां पर जिस्म होता था, बस थोड़ा सा सर खींचे करे तो हुजरे में होते थे, एक ही पर्दे का क्या था, फासला था। तो इसी वजह से जो आम मजालिस भी होती थी सहाबा के साथ, वो भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज अम्मा आयशा को पहुंच जाती थी, तो उन दुरूस में भी गोया कि वो अटेंड करती थी। कभी कभार मजमे की ज्यादती की वजह से आवाज सुनाई नहीं देती तो हुजरे के बिल्कुल कॉर्नर पे आके बैठ जाती जहां पर्दा होता, ताकि आवाज क्लियर सुनाई दे। और ऐसे हालात में भी कोई ऐसी बात जो वहां बोले और सवाल करने का माहौल नहीं था, यानी मर्द हजरात बैठे हुए हैं, अम्मा आयशा के दिल में खटक हुई, कोई अल्लाह के रसूल बात बोले जवाब देने के लिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कराहत करेंगे, तो वो नहीं करती। लेकिन जैसे ही हुजरे में पहुंचते तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सवाल करती कि अल्लाह के रसूल, आपने अभी खुतबे में जो कहा था ना, इसका मतलब क्या है। ये सब सवाल ये अंदाज थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन हुसीबा उज़्ज़िबा, जिससे हिसाब लिया गया वो सपड़ा गया, पकड़ा गया, अजाब में मुब्तला हो गया। यानी हशर के मैदान में अल्लाह तबारक व तआला अगर किसी से हिसाब ले तो अल्लाह के रसूल ने कहा फंसाओ वहीं से। अब उसका जन्नत जाना या बगैर जहन्नम गए जन्नत में दाखिल होना मुश्किल हो गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये फरमाया तो अम्मा आयशा ने कहा, हम तो पढ़ते हैं कि फसौफ युहासबु हिसाबन यसीरा, और दुआ भी मांगते हैं, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, के ला हमें आसान हिसाब ले ले। और अल्लाह कहता है ये वो लोग होंगे जिनको अल्लाह आसान हिसाब ले लेगा। तो आप कहते हैं अल्लाह के रसूल जिसका हिसाब हुआ वो मारा गया, हम तो दुआएं मांगते हैं कि हमारे आसान हिसाब ले ले, और आप कहते हैं हिसाब जिससे लिया वही मारा गया। तो हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्करा के जवाब दिया, आयशा इसका ये मतलब नहीं है जो तुमने समझा है। यहां हिसाब आसानी का लेने का मतलब यह है कि पेशी होना, यानी हाजिर होने के मतलब में, जिससे भी अल्लाह क्यों का सवाल कर दे फंसा। नाम आमाल यूं है, यूं देखा, चलो जी मसला हल, चलो अच्छा ये है, चलो। पेशी होना बोलते इसको, सिर्फ हाजिरी होना, ये हिसाब है वो जो आसान हिसाब जो हम मांगते हैं। हासिब नहीं हिसाब है ये सीरा, अल्लाह हमें आसान हिसाब कर, का मतलब क्या है, हिसाब ही नहीं होना, सिर्फ पेशी होना, चलो चलो अच्छा, कुछ ऊपर नीचे है क्या, चलो जी कुछ ऊपर नीचे, चलो जी। अगर किसी जगह अल्लाह तबारक व तआला नोट करा दे कि ये क्यों किया, फंसा, क्योंकि सवाल का जवाब तुम्हारे पास नहीं है, रब्बुल आलमीन जब करे तो ऐसा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया किसी को अल्लाह क्यों का सवाल कर दे अजाब में गिरफ्तार हुआ, वो निकलने की कंडीशन पे है ही नहीं। तो इसी वजह से अम्मा आयशा के इस सवाल से पूरी उम्मत के लिए हल निकला कि आसान हिसाब का मतलब है पेशी होना, हाजिरी लगवाना, बस चलो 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 हाजिर। अगर कहीं किसी पे सवाल उठ जाए वहां से उसका मामला बिगड़ना शुरू हो जाएगा, क्योंकि रब्बुल आलमीन के सवाल का जवाब देने के मुतहम्मिल हम नहीं हैं। पूरी जिंदगी सजदे में सर रख के क्यों ना गुजारे, हम जवाब दे नहीं सकते अल्लाह क्यों का सवाल का। इसी वजह से डरते रहना चाहिए, लाख तुम्हारे आमाल हो लेकिन अल्लाह कल क्यों कर दे तो फिर तुम्हारा हिसाब खतरे में पड़ जाएगा। तो ये अम्मा आयशा ने सवाल पूछा कि जब ऐसा है तो हम क्यों आसान हिसाब मांगते हैं, तो अल्लाह के रसूल ने यूं जवाब दिया। अच्छा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और कुरान में दो तीन जगह ये आयतें मौजूद हैं, एक जगह सूरह इब्राहिम के एंडिंग में है के यौम तुबद्दलुल अर्ध गैरल अर्ध वस्समावातु वबरजूलिल्लाहिल वाहिदुल कहार,
جب اللہ تبارک و تعالی زمین کو بدل دے گا دوسری زمین سے، آسمان کو بدل جے گا دوسرے آسمان سے، اور اس وقت رب العالمین بالکل سامنے ہو کر آئے گا، جس وقت اسی کی حکمرانی ہوگی جو واحد القہار ہے. اور دوسری جگہ ہے کہ ساتوں آسمان اور زمین اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھ میں ہوں گی. تو اماں عائشہ نے اس کی تفسیر میں پوچھا اللہ کے رسول، جب آسمان تبدیل ہوگا دوسرے آسمان سے، زمین تبدیل ہوگی دوسری زمین سے، جب اللہ کی مٹھی میں پوری زمین و آسمان ہوں گے تو لوگ کہاں جائیں؟ لوگ تو ہونا ہے نا، ہم کہاں رہیں گے اس وقت جب آسمان زمین تبدیل ہو جائے گا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صراط پر رہیں گے. پل صراط ایک جسر ہے، ایک برج ہے، جس کا تعلق معلوم ہوتا ہے زمین آسمان سے ہی نہیں ہے، وہ کچھ اور ہی جگہ فٹ ہے. اب وہاں پر سے جب گزرنا ہوگا نا، وہ گزرنے کے وقت میں یہ عمل ہوگا جو یہاں ہونے والا تھا، یعنی زمین آسمان تبدیل ہو رہے ہیں. مثلا کیا کرتے جی ہم، کہ پینٹنگ کرنا ہے ہال کو، تو اس ہال میں پینٹنگ کرے تو یہاں کے چیزاں کہاں جاتے؟ وہ دوسرے ہال میں جاتے، تو یہاں پینٹنگ ہو رہی ہے. اب یہ خالی ہے نا، یہاں پینٹنگ ہو رہی ہے. وہ تو ایسے ہی زمین اور آسمان کی تبدیلی کائنات میں ہو رہی ہے، تو یہ لوگ جو ہیں مردہ تو زمین ہی میں نہ پڑے ہوں گے تبھی بھی، تو ہوں گے کہاں؟ تو یہ اس وقت پل صراط پہ ہوں گے جس کے اندر اندر یہ تبدیلی ہو جائے گی زمین آسمان کی، اور یہ پل صراط پر سے گزر کے پہنچیں گے تو پھر دوسری زمین دوسرا آسمان اور جنت جہنم سب تیار ہو کے کھڑی ہوگی. وہ بھلا سسٹم کیا ہوگا وہ تو ہمیں پتا نہیں ہے پورا، لیکن اس جواب سے اتنا تو پتا چل گیا کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب کی طرف سے دے اللہ کے رسول اما عائشہ کو بتا رہے تھے اس وقت لوگ صراط پہ ہوں گے. تو اس کی حیبت کا اب اندازہ لگاؤ، تو زمین آسمان کے تبدیل ہونے کا وتنی سیکنڈ بھی معلوم ہو رہا ہے، کیونکہ بعض ہوں گے نا جی جو نیک اعمال کی وجہ سے وتنی سیکنڈ بجلی کی تیزی سے پل صراط پر سے گزر جائیں گے نیک اعمال والے. تو یہ آسمان زمین کی تبدیلی بھی اللہ کے لیے وتنی سیکنڈ کرنا کوئی بڑی بات نہیں. یہ رب العالمین ہے ہمارا، یہ رب ہے ہمارا، ایسا مختار کل اور طاقت والا کہ پورے زمین اور آسمانوں کو مٹھی میں لے لے اور اتنے سیکنڈ میں دوسرا زمین اور دوسرا آسمان بدلا کے رکھ دے. یہ واحد القہار ہے، مختار کل ہے، بادشاہ ہے، عالم ہے، پوری کائنات کا تنہا مالک خالق. یہ جو ہے نا اس کی طاقت کا اندازہ معلوم ہو رہا ہے. اور دوسری یہ بات بھی معلوم ہو رہی ہے کہ بھیانک حیثیت سے حشر کے میدان میں کیا ہو رہا ہے. یہ پل صراط پر سے جو گزرنا ہے نا، ولی، نبی، فلاں، پیر، مرید، کوئی بھی ہو، اسے گزرنا پڑے گا، وہ معلوم ہو رہا ہے، کیونکہ پورے لوگ وہاں پر ہوں گے، کوئی چھٹکارا. اکیلا اکیلا تنہا تنہا اس کا وہ سامان جو اس نے دنیا میں کیا بوجھ اٹھا کے اس پر سے گزرنا پڑے گا، چانس ہی نہیں چھٹ جائے. تو یاد رکھو جو کرنا کر رہے ہو اٹھا کے گزر سکتے ہو یا نہیں؟ نہیں ہو تو مت کرو گناہ، اتنے گناہ کا بوجھ اٹھا کے کہاں سے گزر سکو گے؟ 24 آورس میں کتنے گناہ کرتے ہو؟ کل اللہ اسی کو کلو میں بدل دے اور کہے کہ لو جی پار کرو برج، کوئی گاڑی نہیں ہے پار کرنے کے لیے، تمہارے اپنے ننگے پاؤں ہیں، چپل بھی نہیں ہے، اور برج کیسا ہے، تمہارے پاؤں رکھنے کے قدم اتنی جگہ بھی نہیں ہے، تلوار سے زیادہ تیز ہے، بال سے زیادہ باریک ہے، اب اس پر سے گزرنا ہے، اندھیرا بھوک، کوئی روشنی نہیں، روشنی صرف تمہارے اعمال کی وجہ سے آئے گی. نورہم یسعى بین ایدیہم و بی ایمانہم، وہ ان کا نور ہوگا جو کہ دائیں طرف چل رہا ہوگا اور دل کی طرف سے چل رہا ہوگا. بین ایدیہم، سامنے سامنے، و بی ایمانہم، سیدھے طرف سے.
दो नूर तुम्हें अता होंगे, बस वो नूर की रोशनी में तुम जाओगे उस पुल सिरात के ऊपर से, और वो उसके हिसाब से उसे मिलेगा। दाएं तरफ का जो नूर होगा वो उसके अमाल की वजह से होगा, सामने की तरफ का जो नूर होगा वो उसके दिल के ईमान की वजह से होगा। ईमान कितना पुख्ता उतना ही वो नूर का टॉर्च होने का क्या है पावर उतना ही होगा। आमाल कितने अच्छे होंगे उतना ही पावर होगा। अल्लाह के रसूल कहते हैं कि किसी किसी का पावर इतना डिम होगा कि वो रोशनी जो रहेगी ना वो रोशनी से वो अपने अंगूठे को भी देख नहीं सकेगा। क्यों कराश नहीं क्या भी अच्छा, कब देखो गालियां दिया पान पर रखा लेगो फिर लेगो था जिंदगी भर मरगा बाद में हैं खुदकुशी कर ले नहीं तो अब तो होगा ना जवानी में खुदकुशियां कर लेते क्या कहते इसकी मोहब्बत में उन्हें दीवाना कहते उसकी मोहब्बत इन्हें दीवानी कहते करा है शायद ही कुछ उसके पास करेगा क्या तो नूर ही नहीं। कभी एक मर्तबा जो अल्लाह अकबर बोला होगा या अल्लाह एक है बोला होगा उसका एक क्या है आपको क्या है छोटा सा एक नूर मिलेगा बस, वो भी अगर तौहीद हो तो, वरना वो भी नहीं। तो ये चीज के बारे में भी क्लियर कट अम्मा आयशा ने जब पूछा तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। इसी तरह एक मर्तबा अम्मा आयशा ने पूछा अल्लाह के रसूल हशर का मैदान ऐसा है कुरान की आयतों को लर्जा देने वाली हैं, आखिर ऐसे वक्त में भी कोई किसी को याद करेगा क्या, यानी कोई मोहब्बत करने वाला, कोई बीवी, कोई शौहर, कोई बाप बेटा, क्या कभी कोई किसी को याद भी करेगा वो पूरे माहौल में? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा तीन मौके ऐसे हैं हशर के मैदान में जबकि कोई किसी को याद नहीं करेगा, बकिया औकात में अंबिया अपने उम्मतों को याद करेंगे, वो भी कौन अंबिया, अंबिया अपने उम्मतों को याद करेंगे हशर के मैदान में, और खासकर उम्मत मुहम्मदिया को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत याद करेंगे। ये हमारी बेवफाई और बदअहदी है कि बल्कि बेहिसी है कि जिस रसूल ने हमारे लिए जिया, हमारे लिए रोया, हमारे लिए दुआएं मांगती ना थका, हम उसके लिए कुछ नहीं करते, हमको उसकी सुन्नत से भी नफरत है। सफा चट मैदान कहा जी दाढ़ी गिरे दीवाना होगा जी, बुढ़ी रू है जी इसके अंदर, नौजवानी में दाढ़ी रख लिया क्या रहे लव फेलियर की, तो दाढ़ी रखा तो क्या पूछते हैं लव फेलियर कहते हैं, अच्छा इसके अंदर दाढ़ी रखते हैं। रसूल की सुन्नत है जी, बेदाढ़ी चेहरों को अल्लाह के रसूल ने देखना भी गवारा नहीं किया। जिस रसूल ने यूं चाहा अपनी उम्मत को कि रातों में नमाजें पढ़ पढ़ के हमारे लिए दुआएं की, हमारे लिए ही जिया, हमेशा कहते रहे उम्मत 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 उम्मत, हर साल हमारे लिए कुर्बानियां देते रहे, हर साल एक मेंढा अपनी तरफ से देते थे, एक मेंढा एक बकरा कहते थे कि अल्लाह उन सब उम्मतियों की तरफ से जो कुर्बानी नहीं कर सकते मैं करता हूं। इतना ख्याल जिस रसूल ने हमारा रखा, आज हमारा ख्याल क्या है उनके बारे में कभी सोचते हो? कभी आंसू आते हैं सीरत पढ़ के, का खाक सीरत पढ़ेंगे हाँ? कितनी मक्की जिंदगी, कितनी मदनी जिंदगी पूछ के देखो, अच्छे अच्छे को नहीं मालूम अल्लाह के रसूल की कितनी बीबियां अपने अम्मा का नाम नहीं मालूम जी रहे हो बेहया बन के। 11 बीबियां अल्लाह के रसूल के, तो 11 अम्माएं हुई हमारी उम्मातुल मोमिनीन। कसम खा के कहता हूं, दोबारा और सहबारा कसम खा के कहता हूं, हमारी अपनी जाती माए 10 माए कुर्बान एक हमारे उम्मुल मोमिनीन पे। लेकिन अफसोस तो ये है कि हम ही क्या है अपनी माओ का नाम नहीं मालूम है। 11 माओ का नाम क्या था हमें नहीं मालूम है, ये सीरत से वाकफियत का हाल है हमारा। तो गर्ज के क्या क्या रोना है, हर चीज में हमने लापरवाही बरती। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान करेंगे लोग लेकिन तीन मौके पर कोई किसी को याद नहीं करेगा, खाओ नबी क्यों ना हो याद नहीं करेगा। एक वो मौका जबकि आमाल नामा तोलने के लिए तराजू रख दिया जाएगा, उस वक्त सबको पड़ी होगी कि हमारा तराजू हमारा पलड़ा भारी हो गया, हम बच गए तो बस
किसी को किसी दूसरे की पड़ी नहीं होगी। वो पूरा तवज्जो लगाए नामा आमाल के उस तराजू को देख रहा होगा कि पलड़ा भारी हो गया तो बस। दूसरा मरहला वहां होगा जहां पर तुम्हें नामा आमाल किताबी शक्ल में दिया जाएगा, लो तुमने क्या किया, लो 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 अता किया जाए। وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا۔ کہ اللہ کہتا ہے کہ گردن میں وہ چپ ہے جو میں تمہیں بٹھایا ہو، اور آڈیو ریکارڈنگ نہیں ہو رہی ہے، ویڈیو ریکارڈنگ ہو رہی ہے وہ چپ کے اندر۔ سم ڈالتے ہو نا، اب سمجھ لو، الزمناہ طائرہ فی عنقہ، ہم نے اندر پیوست کیا ہے، اسی گردن کے اندر کہیں ہے وہ چپ جو ویڈیو ریکارڈنگ تمہاری اٹھا رہی ہے۔ قیامت ہوگی، وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، ہم اس کو نکال لیں گے وہ چپ کو، پھر ویڈیو بن کے تمہارے سامنے آ کھڑی ہوگی۔ تو اعلان ہوگا وہاں سے، اقرا کتاب، پڑھ لے اپنی کتاب تو ہی، ان پڑھ جاہل مٹال پلس ٹو فیل ٹین فیل اسکول کوٹ نہیں گیا سب پڑھ لے گا، کیوں ویڈیو کو پڑھنے کی ضرورت ہوتی ہے جی، پکچر دیکھتے نہیں، نہیں آئی تھی زبان، تیلگو پکچر بیٹھ کو دیکھتے نہیں، زبان نہیں چاہتی نہیں ہو سکتی، پھر بھی دیکھتے نہیں، مزے مزے زبان آتی نہیں آتی، تصویر دیکھنے میں کیا ہی زبان ہے، اسی لیے معلوم ہوتا ہے کہ وہاں پر دراصل ویڈیو چلے گی تمہاری۔ اقرا کتاب، پڑھ لے اپنی کتاب، کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، آج تو تیرا حساب لینے کے لیے تو ہی کافی ہے، ہمیں کچھ بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کبوٹ کو پکچر گیا، کتنا پیسہ مارا، کس کے پاس سے چوری کیا، کس کو ظلم کیا، کسے آنکھ مارا، سب تیرے پاس خود موجود ہے، دیکھ لے کب کب کیا۔ اس وقت کسی کو ہوش نہیں آتا، یہ دوسرا وہ وقت ہوگا جہاں پر ہر نبی چاہ رہا ہوگا ہمیں اپنا نام اعمال مل جائے تو پہلے ہم دیکھ۔ یہاں پر بڑے بڑے لوگ اللہ کے ڈر سے کانپ رہے ہوں گے اور کہیں گے اللہم سلم اللہم سلم، اللہ میں سالم بچ گیا تو بس، میری سلامتی ہو جائے تو بس کافی ہے۔ ابراہیم کہہ رہے ہوں گے اللہم سلم، اللہ میں بچ گیا تو آج کافی ہے، میں کسی کا سوال نہیں کرتا۔ عیسیٰ کہہ رہے ہیں گے، موسیٰ کہہ رہے ہیں اللہم سلم اللہم سلم، میں بچا کافی، میں بچا کافی، دوسرا کوئی جائے جائے۔ تیسرے کے بارے میں دو روایتیں ہیں، ایک یہ کہ پل صراط کے وقت بھی کوئی کسی کے لیے کیا نہیں سوچے گا، مدد کے لیے نہیں سوچے گا، اور ایک روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ جب جہنم دھاڑے گی، جیسا شیر کیا ہے اپنی چیخ سے دھاڑتا ہے نا، ویسے جہنم بھی اپنے گرج کی آواز لگا، وہ ایسا منظر ہوگا دل دہلا دینے والا کہ کسی کو کوئی ہوش نہیں ہوگا، سمجھے گا کہ ابھی پڑ جاؤں گا۔ جو گرج جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ ملک میں ایسا پیش کر رہا ہے گویا کہ وہ کیا ہے، ایک حساس دل رکھنے والی کوئی چیز ہو کہ تکاد تمیز من الغیظ، قریب ہوگا کہ جہنم اپنے غصے اور غیظ و غضب سے پھٹ پڑنے والی ہوگی، اسے حس ہوگی، اسے اس وقت شعور ہوگا کس کو اندر لے رہی ہے، کس گنہگار کو کیسے سزا دینا ہے اس کو معلوم ہوگا، شعور والا ہوگا معاملہ۔ تو کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر، جب بھی کوئی گروہ کوئی آدمی کو اٹھا کے پھینکا جائے گا تو کیا ہے، تنزن فرشتے اس کو پکڑ کے روکیں گے، آج جہنم جا رہا ہے نا بے وقوف، تیری زندگی میں جب دنیا میں تھا ڈرانے والا نہیں آیا تیرے پاس، کوئی آیا تھا نا، معلوم تھا نا، ایچ ڈبلیو سی کے سینٹر میں گیا تھا نا، اس ٹائم کو بولے نا، سنا تھا نا، تو بھی عمل کیا نہیں، کیا نہیں، جا یہ پوچھ کے پھینک۔ قالوا بلا، جب جہنمی کہے گا آیا تھا، قد جاءنا نذیر، ڈرانے والا تو آیا تھا، فکذبنا، ہم نے ہی جھٹلا دیا، ہماری بدبختی تھی کہ ہم نے نہیں مانا، سنتے تو تھے، علماء بولتے تھے، ہم تو اس کان سے سنتے تھے اس کان سے چھوڑ دیتے۔
اس وجہ سے آج ہمارے یہاں. تو یہ تین اوقات میں کہا کہ عائشہ کوئی کسی کے بارے میں نہیں سوچے گا. اسی طرح اماں عائشہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا اللہ کے رسول, جب حشر کے میدان میں ماں کے پیٹ سے جس طرح بچہ نکلتا ہے اسی طرح قبر کے پیٹ سے انسان نکلے گا غیر مختون بغیر کپڑے کے, جیسے ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے بالکل اسی طرح, اور مرد عورت سب ایک ہی میدان میں جمع ہونے کے لیے پتنگوں کی طرح بھاگ رہے ہوں گے, پتنگوں کی طرح. آپ کو پتا ہے کبھی کبھی کیا ہے, ذرا بارش پڑ جاتی ہے شام میں تو آپ دیکھیے کبھی پروانے آ کے کیا کرتے ہیں, وہ لائٹ روشنی کے گرد ایسے پھرنے لگتے ہیں ان کو ہوش بھی نہیں ہوتا اور اسی پھرنے میں جان بھی دے دیتے ہیں. تو وہ جو غول ہوتے ہیں نا اسے بولتے فراشا, اسے جو بولتے اصل میں فراش بولتے ہیں. تو اسی کو اللہ استعمال کرتا ہے سورہ قارعہ میں, القارعہ ملقارعہ وما ادراک ملقارعہ یوم یکون الناس کل فراش المبثوث, وہ دن ہوگا جب کہ انسان پتنگے کی طرح پریشان پھر رہا ہوگا میدان حشر میں. تو اماں عائشہ نے پوچھا کہ ادھر عورت ننگی ادھر مرد ننگا, کیا ایک دوسرے کو نہیں دیکھیں گے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ کیا بات کرتی ہو تم, اس وقت کسی کو کسی کے بارے میں دیکھنے کا ہوش کہاں ہو, وہ تو اللہ کے دربار میں کھڑے ہونے کی دہشت ایسی ہوگی کہ کسی کو اپنے آپ کا بھی ہوش نہیں ہوگا کہ وہ کیا پہنا ہوا ہے یا نہیں پہنا ہوا ہے, وہ بھی احساس نہیں ہوگا اسے, وہ کہاں جا کے کسی عورت کو دیکھنے کے قابل ہوگا. تو اس سے وہ حشر کے میدان کی دہشت نہ کی برس رہی ہے جس سے اماں عائشہ نے ہمیں آگاہ کیا سوال کے ذریعے سے. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اماں عائشہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول, کوئی کافر اچھا ہے سوشل سروس کرتا ہے, یعنی اچھی طبیعت پایا ہے, غریبوں میں کیا ہے پیسہ بانٹتا ہے, اچھے اچھے نیک عمل کیا, لیکن کافر مر گیا ایمان تو نہیں لایا, کیا اس کا کوئی فائدہ اس کو حشر میں بھی ملے گا؟ تو اللہ کے رسول نے بھانپ لیا کہ کیوں اماں عائشہ یہ پوچھ رہی ہے. اصل مقصد یہ تھا کہ عبداللہ ابن جزعان سے نامور مشرکین میں اچھا آدمی تھا جو ابھی قریب میں مرا تھا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملی تھی, اسی زمانے کا تھا. یہ کافر ہی مر گیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو نہیں پایا, اس سے پہلے ہی مر گیا, لیکن تھا بہت اچھا انسان, وہ بہت زیادہ مہمان نوازی کرتا تھا, غریبوں میں کھلاتا تھا اور بڑی بڑی دعوتیں کرتا تھا, کبھی کبھی سو سو اونٹ کاٹ کے رکھ دیتا تھا کہ جو چاہے جتنا گوشت ہے لے جاؤ, اس کے بہت سوشل سروس کے بہت کام تھے. اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ کچھ نبوت کا زمانہ بھی پایا تھا جس میں اس نے عہد بھی کیا تھا کہ ظالموں کے خلاف ہم کیا کریں گے, زبردست قوت کے ساتھ احتجاج کریں گے جس میں اللہ کے رسول بھی شامل ہو. تو غرض کے اس کے کئی اچھے اعمال تھے لیکن مر گیا کافر ہی. تو حضرت اماں عائشہ کے ذہن میں سوال اصل میں یہی تھا کہ کیا عبداللہ ابن جزعان کو کوئی نہ کوئی نفع ہوگا ان نیک کاموں کا حشر کے میدان میں بھی؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں عائشہ, اس نے ایک مرتبہ بھی یہ نہیں کہا کہ اے اللہ تو میرا رب ہے مجھے بخش دے, یہ بولا نہیں پوری زندگی, مر گیا. اچھے کام بہت کیے لیکن اس کا کوئی فائدہ اسے آخرت میں ملنے والا نہیں ہے. تو اس سے ایک بہت بڑا مسئلہ وہ حل ہو گیا, جس کے پاس ایمان نہیں وہ ساری زندگی نیک کاموں میں سوشل سروس کے کاموں میں لگا رہے تو ہمارا ایمان یہ ہے کہ وہ جنتی تو نہیں ہو سکتا. اب بعض لوگ بولتے بل گیٹ کے کیا ہیں, اتنے اتنے ملین ڈالر کے ہیں غریبوں میں بٹ رہے ہیں, فلاں ہیں فلاں ہیں, لیکن ہمارا اعتقاد یہ ہے کہ ان سب کاموں سے بل گیٹ جنتی نہیں بن جاتا, اس کے لیے شرط ایمان ہے. جیسے میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ ہزار کو زیرو سے ضرب دو زیرو, لاکھ کو زیرو سے ضرب دو زیرو, ارے دس کروڑ کو زیرو سے ضرب دو
जीरो, फिर उसमें आप एक ही लगा देना सिफर निकाल के, ये करोड़ इंटू एक, क्या भाई एक करोड़, तो वो जीरो ईमान नहीं है, वो एक ईमान है। वो एक आ जाए ना फिर तुम्हारा हर अमल काबिल कबूल है, नहीं तो कोई अमल आपका काबिल, हाँ दुनिया में अल्लाह कुछ अच्छा ही है उसको दे सकता है, जैसे नाम कमा लेता है, शोहरत मिल जाती, अच्छा आदमी है, है बस वहां से मामला खत्म, आखिरत में उसके लिए कोई हिस्सा नहीं, कोई हिस्सा। इसी तरह अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा, बचपन में उनको उनकी माँ ने भी दूध पिलाया और दूसरी एक औरत ने भी दूध पिलाया। अब जो माँ की तरफ से रिश्ते हराम होते हैं ना, वैसे ही कोई औरत दूध पिलाती है तो उसके भी तमाम रिश्तेदार हराम हो जाते हैं, ये शरीयत का उसूल है। मसलन किसी औरत ने बचपन में दूध पिला दिया किसी बच्चे को, अब उस औरत का कोई भाई है, तो जिस बच्ची को उसने दूध पिलाया वो बच्ची अगर बड़ी हो गई तो उस औरत का भाई इस बच्ची का भी सगा भाई बन जाएगा, निकाह नहीं हो सकता, जितने रिश्ते ही सगे वो सब इसके सगे हो जाएंगे। तो अम्मा आयशा को जिस औरत ने दूध पिलाया उनका एक भाई था, यानी माँ का भाई क्या बनता है, मामू है ना, बाप का भाई क्या बनता है, शिचा। तो बाप का एक भाई माँ का एक भाई, ऐसे में बाप का भाई जब अल्लाह के रसूल की बीवी बन गए थे तब भी हुजरे में मोहब्बत करता था, आता जाता था, तो जब अल्लाह के रसूल के घर में आ गई अम्मा आयशा तो उस वक्त आके दरवाजा खटखटाया, तुम्हारा चचा हूं। तो अम्मा आयशा ने कहा कि नहीं जी, मैं जब तक अल्लाह के रसूल से पूछ नहीं लेती मैं आपको अंदर आने नहीं देती, मुझे तुम्हारी तुम्हारी बहन, बाप की बहन ने पिलाया, तुम क्या किए कि तुम्हें क्या है पर्दा ना हो। तो उन्होंने इनकार कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे थे, अंदर दाखिल हुए, कहा कि चचा नाराज जा रहा है, क्या हुआ, कहा कि मैंने इजाजत नहीं दी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा हराम रिश्ते जितने सगों के होते हैं दूध के भी उतने ही रिश्ते हराम हैं, बुलाओ उनको, वो क्या है पर्दे की जरूरत नहीं है, वो आ सकते हैं अंदर। तो इस हैसियत से रजाअत के बहुत से मसाइल में हमें ये लीड मिल गई कि जितने रिश्ते सगे होने की मातहती में आकर आपको हिजाब की जरूरत नहीं रहती, उतने ही रिश्ते रजाई तौर पर भी आपके लिए सगे बन जाते हैं। इसी तरह हम देखते हैं कि कितने सवाल हुए भाई, देखेंगे सुन ले कुछ ही की नहीं, सुन को सुन हो गई है, हमारा जो किताब उठा वो देखते हैं। हाँ सवाल याद है क्या, तभी एक याद है, एक तभी सवाल याद है क्या, याद है क्या, मुझे सब सुन को चुनाव जाओ बोलते तुम्हें इम्तिहान लेने पर ठहरो, मैं अगले बार हम तुम्हें आऊँ, मैं देखता हूँ एक तभी बैठता क्या करो। अच्छा कितने सवाल हुए, कम से कम तीन ही छुए, आप कौन की चार बोलते हैं, वो पांच बोलते हैं, अब पांच मिनट के में इतना इख्तलाफ, खाई सब कुछ जगबला लगाना था, मैं फैसला करो तुम। अच्छा खैर कोई भी सवाल है जहन में याद कर लो, अम्मा आयशा ने जो किए सब उस हैसियत से मैं बयान कर। तो इसी तरह अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा हमसे ईला कर लिया। अब ये एक अहम मसला भी है, एक वाकिया भी है, मेरे पास शायद उसी के लिए वक्त बचेगा। ईला क्या है, आला यूली ईला अन, यहाँ से निकला है ये ईला, एक तरह का तलाक होता वो हमको मालूम ही नहीं, हम ना क्या लिखा निक्का तलाक़ मालूम, निक्का करे तो क्या हो जाना, निसार हो को अम्मा को छोड़ देना, गुस्सा आया तो तलाक देखो भाग जाना, इतना इसके दरमियान भी बहुत सी चीज़ आई,
जिससे रखो तुम्हें क्या कर सकते हैं, बीवी बराबर नहीं कर रही है काम, अटब में नहीं आ रही, तो ला सकते हैं उसे, छोटे मोटे चीजें हैं वो हमको मालूम है। तो अल्लाह के रसूल ने भी अपनी बीवियों से ईला किया था, तलाक तो नहीं दिए किसी को, ईला किया था, लेकिन एक तंबी के तौर पे ईला किया था, तंबी थी वो, अगर अब भी नहीं मानोगी तो मैं तलाक भी दे सकता हूं। तो उसी में सब खामोश हो गई, अल्लाह के रसूल के साथ राजी बराजा हो गई, और वैसे भी पहले से ही वो राजी बराजा ही थी, लेकिन रसूल की नबूवत का जो जलाल था उसे मेंटेन नहीं हुआ थोड़ा सा, तो अल्लाह के रसूल ने ईला करके तंबी की, तो सब ने क्या किया, अल्लाह के रसूल हम आपको इख्तियार करते हैं, हमें कोई चीज नहीं चलती, यानी क्या हो गया था, एक तरह की सब मिलके अल्लाह के रसूल को गया के जरा पैसे के सिलसिले में तंग करना शुरू कर दिया था। क्यों, अल्लाह के रसूल जमाते कुछ नहीं थे, रखते कुछ नहीं थे, जो आता था उससे बढ़ के खर्च कर देते थे, हमेशा मखजूर रहते थे, मकरूज रहते थे। अब्दुल उम्मातुल मोमिनीन ने सोचा अगर ऐसे ही अल्लाह के रसूल देते रहेंगे तो कुछ बचेगा हमारे लिए क्या। हर बीवी सोचती ना जी, हर बीवी बोलती ना बड़े तुम्हें बार बांटते रहते, पहले मुझे दो जी, नहीं जब मैं हाथ डल कभी निकाल लेती, कभी सुबह कभी कभी बड़ी पशेमानी होती, इन्हों समझ ले जाते 500 रुपए की नोट है, बढ़ो दुकान में जाओ देते 500 रुपए की नोट कहाँ रहेंगे, सुबह में निकाल ली ना पहले शेट में से, और ये निकालना जायज भी है औरतों के लिए बता रहा हूँ, अल्लाह के रसूल ने छूट दिए, बकील शौहर है देता नहीं, तुम्हें निकाल ले और हाथ में बोले अल्लाह के रसूल वो हलाल है तुम्हारे वास्ते, बकील रहा तो सब देता करता है तो गलत बात है, दिमाग लोग आते शौहर बीवी को तंग करना वो देते नहीं, मालूम रहता खर्च का खर्चा इतना है, बीवी कंजेस्टेड करके क्या करती है किसी ना किसी तरह करती है, पैसा भी रहता लेकिन सताते देने में। अब ऐसे के लिए अल्लाह के रसूल ने कहा कि रात में ले ले तुम्हें कितना मिलता है कि गले में डाल लो, तुम्हारा छो उसके बाद दो ना क्या भी मसला है, जायज है तुम्हारे पास। तो बताने का मकसूद ये है कि चंद बातें, अल्लाह के रसूल जरा खर्चा हमारे लिए भी देख लीजिए, कुछ बचाइए, ये अल्लाह के रसूल को सख्त ना पसंद आया, कोई और करे तो करे, मेरी बीवियां क्यों मांगती। तो अल्लाह के रसूल ने गोया कि एक तरह की तंबीह के लिए कसम खाई, क्या कसम खाई, एक महीने तक मैं किसी बीवी के पास नहीं जाऊंगा, ये कसम खा के बाला खाने पे, यानी फर्स्ट फ्लोर समझ लीजिए उस जमाने में, बाला खाना उसे बोलते हैं जहां नीचे क्या है घर हो ऊपर, तो घर के ऊपर आके रहने लगी, लेकिन ये बात किसी को नहीं बताई कि अल्लाह के रसूल ये किए हैं काम, ये किसी को नहीं पता था। तो सहाबा बहुत से डर गए कि अल्लाह के रसूल गुस्से में आके सब बीवियों को तलाक दे दिए हैं, और इसमें अबू बकर की बेटी भी थी, हजरत उमर की बेटी भी थी, दोनों अजवाज मुतहरात में थी, अम्मा आयशा अबू बकर की बेटी थी और हफ्सा हजरत उमर की बेटी थी, तो एक एक के पास ये बाप होने के नाते जाके चिल्लाने भी लगे कि मैंने तुमसे पहले ही नहीं कहा था कि खर्च मत मांगना, देखो आज अल्लाह के रसूल नाराज हो गए और तुम्हें तलाक दे दे तो तुम क्या करो। अभी किसी को पता नहीं था कि अल्लाह के रसूल तलाक तो नहीं दिए, और किसी की हिम्मत भी नहीं पड़ रही थी कि कोई अल्लाह के रसूल से पूछे कि अल्लाह के रसूल आपने बीवियों को क्या किया है, तलाक दिए या कुछ और मामला, हिम्मत नहीं हो रही थी किसी की। अब अल्लाह के रसूल थे बाला खाने पे, नमाज के लिए उतरते किसी से बात किए बगैर फिर बाला खाने पे चले जाते। अब यहां पर सहाबा के डर के मारे बुरा हाल था कि कोई पूछने की हिम्मत नहीं रखता था, तो हजरत उमर कुछ जली भी थे तो उन्होंने चाहा कि ये काम मैं कर सकता हूं, तो उन्होंने कहा बिलाल को अपने दरबान के लिए अल्लाह के रसूल ने इंतखाब कर लिया, यानी बिलाल दरवाजे पे खड़े हो गए, अल्लाह के रसूल ने कहा कि कोई भी मामला बिलाल से करो और बिलाल मेरे से इजाजत है। तो हजरत उमर ने आके कहा कि बिलाल, उमर कहता है कि अंदर आने की इजाजत है, जाओ जाके पूछो। हजरत बिलाल अंदर गए, कहा कि हजरत उमर दरवाजे पे खड़े, कहा कि कोई जवाब नहीं। अल्लाह के रसूल सख्त गुस्से में थे, हजरत बिलाल थोड़ी देर खड़े रहे, कुछ जवाब नहीं मिला, वापस आके बोल दिए कि आपको भी इजाजत नहीं है, आप चले। अब तो हजरत उमर भी डर गए, पता नहीं शायद मेरी बेटी को भी तलाक दे दिए। फिर इधर हफ्सा के पास गए और वहां पर जाके अपनी बेटी को चिल्लाया कि पता है तुमने फला काम किया, मैं पहले ही रोका था, शायद अब अल्लाह के रसूल नाराज हो गए।
फिर इधर बेचैनी पड़ रही थी कि अल्लाह के रसूल के देखे बिना रहे भी कैसे। ये तो वो सहाबी थे ना जी जिनको अल्लाह के रसूल की क्या है गैबियत भी बर्दाश्त नहीं होती थी। तो दिल धड़धड़ कर रहा था कि अल्लाह के रसूल का चेहरा देखे। फिर जाके फिर एक फेरा मार के आके फिर कहा कि किसी न किसी तरह इजाजत लेके दो। फिर बिलाल अंदर गए, कहा कि उमर दरवाजे पे खड़े हैं, तो अल्लाह के रसूल ने फिर भी कोई जवाब नहीं। फिर थोड़ा वक्फा गुजरा, फिर इधर उधर फिर चक्कर मारे, फिर आके कहा कि अब तो कम अज कम इजाजत लेके दो। तो इस मरतबा जब बिलाल अंदर गए तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि अच्छा भेज दो। अब जैसे ही इजाजत मिली, हजरत उमर कहते हैं कि दिल में मैं कई किस्म के चुटकुले बनाने लगा। चुटकुले क्यों बना रहा हूं? क्या अल्लाह के रसूल शदीद गुस्से में होंगे, कोई ना कोई हंसी की बात कह दूं, शायद अल्लाह के रसूल क्या खुश हो जाए, फिर मुझे बैठने की भी इजाजत मिल जाए। तो मैं सोच रहा था कि कैसे अल्लाह के रसूल को हंसाऊं और मूड बनाऊं। तो इस हैसियत से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर दाखिल होते ही कोई ऐसी बात कह दी इससे अल्लाह के रसूल खुश होकर हंस पड़े। फिर सबसे पहले हाथ जोड़ के पूछा, अल्लाह के रसूल क्या वाकया है, क्या तमाम बीवियों को आपने तलाक दे दी? कहा कि नहीं उमर, तलाक नहीं दिया मैंने, मैंने सिर्फ ईला किया है, यानी मैंने कसम खाई है कि एक महीने तक मैं किसी बीवी से नहीं मिलूंगा। इसे बोलते हैं ईला। और इसका हुक्म क्या है कुरान में, बाद में इसका एक उसूल बन गया, जिसे अल्लाह तबारक व तआला बकरा ने फरमाया कि लिल्लज़ीना युलूना, ईला से युलू बनता है सीगा, लिल्लज़ीना युलूना मिन निसाइहिम तरब्बसु अरबाअति अशहर फइन फाउ फइन अल्लाह गफूरुर रहीम। अगर कोई शौहर अपनी बीवी से ईला करना चाहे तो उसकी मुद्दत 4 महीने, 4 महीने के अंदर अंदर उन्हें फैसला कर लेना, या तो वापस आके अच्छी जिंदगी गुजारना, या तो उसे तलाक देके छोड़ डालना, दूसरी जिंदगी गुजारोगे। लटका के नहीं रखना, जो आज बहुत ज्यादा मर्द करते हैं। बीवी से गुस्से में आया, क्या करा बेवकूफ, ना तलाक दिया ना कुछ दिया, छोड़ के भाग गए। अब बेचारी परेशान, सालों हो गए, कई ऐसे केस मेरे पास आते हैं, मौलवी साहब छोड़ के 4 साल हो गए, कहां है भी पता नहीं हमें, अब बीवी की शादी क्यों नहीं सकती, क्योंकि वो निकाह में है दूसरे के। बेचारी क्या है, ज़हनी तौर पर भी कुफ्त हो रही है, टेंशन बच्चों का है, खुद भी किसी को अपना नहीं सकती। इससे क्या होते हैं, वो अमराज खुलते हैं जो क्या है, पड़ोसियों से जिना और साथ साथ फहशकारी होती है। इसी वजह से अल्लाह के रसूल और शरीयत रोकती है कि तुम्हें अगर नाराजगी करना ही है तो आखिरी मुद्दत 4 महीने, उतना अच्छा, उसके बाद फैसला कर लें, आके वापस मिलके रहना, मिलके रह जाना, नहीं मिलके रहना तलाक दे डालना। बाज लोग एक ही घर में, ऐसे मुझे मियां बीवी मालूम है, एक ही घर में एक ही छत के नीचे 10 साल से रह रहे हैं, इसका कमरा अलग उसका कमरा अलग, मियां बीवी बात नहीं करते, बच्चे बात करा के छोड़ते, अम्मा ये बोलेगा तो उन्हें करता शौहर, शौहर कहते बाबा कहने बाबा ये बोलेगा तो करता, चल ले कोई जिंदगी हो, क्या कहता नाराज ही करते। ये क्यों हुआ, शरीयत की जहालत, इनको मालूम नहीं, नहीं करना हराम ये। तुम ना कितना भी गुस्सा रह दे, 4 महीने तुम्हारी मुद्दत, उसके अंदर वापस आ जाना या नहीं तो उनको तलाक दे देना। लटका के रखेंगे तो तुम गुनेगा। और इससे सबसे बड़ा मसला क्या पैदा होता, फहशकारी, उसको भी तो पेट लगा हुआ है, उसको भी तो ख्वाहिशात लगे हुए हैं, उसको भी तो एहसासात लगे हुए हैं, वो कोई क्या है पत्थर का बुत तो नहीं है ना, पुतला तो नहीं है ना, तुम उसे लटका के रखोगे तो वो कहीं ना कहीं जाएगी जरूर, या तो उसको आजाद कर दो किसी और मर्द के साथ जी ले, या तो तुम ही अच्छे बन के वापस आ जाओ। इसीलिए अल्लाह ने हद बंदी लगा दी, अरबात अशहर 4 महीने, फइन फाउ पलट के आ जाओ, फइन अल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह माफ करने वाला है, तौबा कबूल करने वाला है, जो हो चुका हो चुका। ये एक तरह की तंबीह है, तो दूसरी तरफ क्या है, एक बहुत बड़ी रहमत है जो अल्लाह ने उस वक्त जाहिलियत में क्या करते थे लोग, ईला सालों का कर लेते थे, जिससे औरत को बड़ी तकलीफ होती थी, उसको हदबंदी लगाई कि 4 महीने। यहां अल्लाह के रसूल ने ईला किया था 4 महीने का भी नहीं, सिर्फ 1 महीने का, 1 महीने का ईला किया था कि मैं किसी बीवी से पास नहीं जाऊं। जब ये बात सहाबा को मालूम हो गई कि अल्लाह के रसूल ने किसी को तलाक नहीं दी है, बस 1 महीने का मामला है, तो तमाम सहाबा इंतजार में रह गए कि 1 महीना कब खत्म हो। सबसे ज्यादा इंतजार किसे हुआ होगा,
बोलो ना भाई, किसे हुआ होगा? अजवाज मुतहरात को हुआ हो, उन्हीं से तो इला हुआ है। और इसमें भी सबसे ज्यादा किसको क्या है बेचैनी हुई होगी? अम्मा आयशा को सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाली। तो एक एक दिन गोया के गिन गिन के घंटे काट रहे थे कि कब अल्लाह के रसूल एक महीना खत्म करेंगे और आ जाएंगे। तब तक के जो कुछ इन्होंने गलती हो गई थी, नान नफके के ही हाथ से कुछ खर्च मांगा था, इस सब से रुजू होकर उन्होंने तय कर लिया था कि अल्लाह के रसूल पूछेंगे अब भी तुम्हें दुनिया चाहिए हमें, तो साफ कह देंगे कि अल्लाह और इसके रसूल हमें चाहिए, दुनिया कोई नहीं चाहिए हमें। तो ये भी फैसला हो गया था। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरकार एक महीने में उतरे नीचे। अब आके अम्मा आयशा से जब मिले तो अल्लाह के रसूल ने पूछा कि देखो तुम्हें ऑप्शन है, मेरे साथ रहना है यही फाका तंदस्ती में, एक दिन खाओ तो तीन दिन नहीं मिलेगा, चलता है तो रहो, नहीं तुम्हें दुनिया चाहिए तो मैं तुम्हें दुनिया के हवाले करता हूँ, दे दिला के रुख्सत कर देता हूँ, क्या होना है तुम्हें? तो उन्होंने झट कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, मैं आपको और अल्लाह तबारक व तआला की इताअत को पसंद करती हूँ, मुझे कोई दुनिया नहीं चाहिए। अल्लाह के रसूल ने कहा कि तुम कमसिन हो, छोटी हो तुम उम्र में, शायद फैसला लेने में गलती कर जाओ, एक मरतबा अपने अब्बा जान से अपने घर वालों से भी मशवरा कर लो, इसकी भी इजाज़त देता हूँ। उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह और इसके रसूल के मामले में किसी घर वाले की मशवरे की ज़रूरत महसूस नहीं करती, मेरा यही फैसला। तो अल्लाह के रसूल बड़े खुश हुए। अब ये बहुत ही बे इंतहा खुशी का मौका था अम्मा आयशा के लिए भी, लेकिन शरीयत का पासो लिहाज भी इतना ही था। अब देखिए बिल्कुल ये कॉन्ट्राडिक्टिक मामला है, यानी एक अज्दाद मामला, एक तरफ एक महीने की खुशी के बाद अल्लाह के रसूल मिल रहे हैं और अल्लाह के रसूल ने खुल के माफ भी कर दिया, अम्मा आयशा भी अल्लाह और इसके रसूल को अख्तियार कर चुकी थी सब मामले, तो अब खुशी से क्या है, वो हदबंदी पार होनी थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास है, अब कोई और ख्याल ना आए। लेकिन शरीयत का ख्याल इतना बुलंद था कि उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल आपने 30 दिन का नहीं इला किया था? कहा कि हाँ, आज तो 29वां दिन है, 30 नहीं हुए, काई को नीचे आए? लो 30 दिन का, एक महीने का इला 30 दिन, अल्लाह के रसूल जिस दिन आए 29वां दिन था। तो अम्मा आयशा ने पूछा कि अभी एक दिन है ना, हम कसम क्या तोड़ दिए? तो अल्लाह के रसूल ने मुस्कुरा के कहा, आयशा महीना कभी 29 का होता है, कभी 30 का होता है, आज चांद नजर आ गया, मैं देख लिया ये महीना 29 का था जिसकी वजह से मैं आ गया। तो तब मालूम हुआ कि महीना 29 का भी होता है, 30 का भी होता है, ये इतनी मोटी बात उस वक्त तक अम्मा आयशा को मालूम। इसमें बहुत सी चीजें समझने की हैं। कभी कभी एक आलिम को हर किस्म की बात जान लेना जरूरी नहीं होता, बात चीजें छूट जाती। हर किस्म की बात किसी को मालूम है तो वो सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन। तो हमें बड़ा क्या करते हैं, किसी को आलिम बोल को जहन में बिठा लिए तो कहते भी चीज नहीं मालूम, तुमने नहीं मालूम क्या जी? हाँ जी नहीं मालूम, इंसान नहीं मालूम है ना उसे। अब उसके बारे में उसके वास्ते क्या करते हैं, मौलाना यो कहा नहीं मालूम रहा तो मेरी इज्जत गिर जाती, बोलो उल्टा सीधा कहते ही बोला होता मालूम करो और बाद में फंस जाता, कहीं भी बोला कि ना करो उसे वो परेशानी। क्या नहीं मालूम तो नहीं मालूम बोलो भाई। इमाम मालिक के पास एक शख्स आया बहुत लंबा सफर करके, बोला कि एक साल चल के आया हूँ, रास्ता तय करके आया हूँ, सिर्फ तुम्हारे से एक सवाल पूछने, आप बता दीजिए इसका क्या हल है? उन्होंने बोला मुझे नहीं मालूम। मुझे मालूम ना मालिक, इसकी शोहरत पूरी दुनिया में है, जो मस्जिद नबी के मिंबर पे बैठता है, जिसके लिए एक साथ सफर करके मैं आया हूं, आप कह रहे नहीं मालूम? कहा कि मालिक ही बोलता है नहीं मालूम, नहीं मालूम तो नहीं मालूम ही है, मालूम बोल के तेरे वास्ते मैं जहन्नम जाऊंगा। यही वाकिया इब्न अब्बास के साथ भी पेश है, वो अपनी सीरत में लिखते हैं। इब्न अब्बास रहमहुल्लाह जब मजलिस में बैठे हुए थे कि उनसे किसी ने कहा कि बहुत दूर का मुसाफिर हूं मैं, आपसे सवाल करता हूं, तो इब्न बाज ने कहा मुझे नहीं मालूम। कहा कि बिरुबाज आपको नहीं मालूम? कहा कि इब्न बाज ही कहता है नहीं मालूम मुझे, नहीं मालूम तो नहीं मालूम ही बोलना है ना, मालूम बोल के जहन्नम में जाऊं हैं? उलमा के साथ ऐसे लतीफे होते बहुत से। हुसैनी कहते हैं अपनी जिंदगी में
बहुत मशहूर हो चुके थे, लेकिन उस टाइम फोटोग्राफी वगैरह नहीं था, लोग नहीं पहचानते थे ज़्यादा। तो एक कार में बैठे तो टैक्सी ड्राइवर बातचीत करने लगा, ऐसे ही करते करते पूछा आप कौन हैं, हैं आप कौन हैं। हजरत उसैमीन ने कहा कि मैं उसैमीन हूँ। अब उसे शॉक लगा, टैक्सी में उसे में जिसको शाहाना ठाट बाट है, जिसके लिए अलग सिक्योरिटी होती है, औकाफ के बड़े हैं, हय्यत किबार उलमा में से एक मेंबर हैं, वो टैक्सी में क्यों जी बैठ जाते, शायद मजाक कर रहा है देखिए। तो वो खामोश हो गया। थोड़ी देर बाद उसैमीन ने पूछा कि भाई आप कौन हैं, तो उसने कहा मैं बिन बॉस हूँ। अब उसैमीन हालत में पड़ गए, उन्होंने कहा बिन बॉस तो नाबीना है जी, वो कैसे ड्राइवर बन के चला सकते हैं गाड़ी। तो उसने कहा जब मेरी टैक्सी में उसैमीन आ सकता है तो बिन बॉस भी गाड़ी चला सकते हैं। फिर उसके बाद हजरत उसैमीन कहते हैं कि मैं उसको मनाने में लग गया कि भाई मैं ही उसैमीन हूं, वक्त पड़ा आज मुझे टैक्सी लेनी पड़ी, मैं तुम्हारे अंदर आया हूं, वरना तो मैं ही उसैमीन हूं। तब कहीं जाके वो माना कि आप ही उसैमीन हूं। ऐसे होते लतीफे बड़े बड़े लोगों के साथ। तो गर्ज की क्या है, ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता, हो गया है टाइम, वरना तो एक एक उठ के जाएंगे पीछे से ही। आखिरी एक सवाल रख के मैं बात को ख़त्म कर देता हूँ। अम्मा ईशा ने एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा तहज्जुद के बाद वितर भी पढ़ते, फिर इसके बाद ही सोते, उमूमी तौर पर थोड़ी देर लेट थे, पहले सोते फिर उठते नमाज पढ़ते फिर वितर पढ़ते फिर थोड़ी देर लेटते फिर फजर के लिए भी पढ़ते, ये उमूमन मामूल होता था। तो एक मरतबा अल्लाह के रसूल नमाज तहज्जुद पढ़ के लेटने के लिए चले गए। अम्मा ईशा को रूटीन के खिलाफ लगा, ज़रा बेबाक भी थी, तो पूछा अल्लाह के रसूल वितर पढ़े बगैर सो जाते आप, नबी वितर पढ़े बगैर? तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि आयशा मेरी आंखें सोती हैं, दिल नहीं सोता, नबी कभी हम सोए जैसा नहीं सोता, नबी हमेशा होशियार रहता है, इसी वजह से नबी का ख्वाब वही होता है, हमारा ख्वाब उठा को फेंके जैसा होता है। हाँ अला बला देख ले वो सोया, तो अला बला ड्रावने खामा देख ले वो उठता चिखा लो, समझ में आता है? तो हमारी बेहिसी की नींद होती है, नबी की पूरे शऊर की नींद होती है, नबी का दिल कभी नहीं सोता, सिर्फ आंखें सोती हैं। इसी वजह से कभी कभी अल्लाह के रसूल सोने के बाद भी नमाज पढ़ लेते, वजू उनका कजा होता है, टूटता नहीं, क्योंकि वो सिर्फ क्या है, आंख सो रही थी, कल्ब जाग रहा था। तो इससे अल्लाह के रसूल का वो बुनियादी और नबूवत की शान जाहिर हुई जो अम्मा आयशा के पूछने से हमें मालूम हुआ, वरना तो हमें नहीं मालूम होता। बाग लोग बोलते हमारे सिर के खाली क्या थे, कहते अल्लाह के रसूल पोस्टमैन थे, कहते लाखों देखो चले गए, बेवकूफ हमारे जैसे थे नहीं, बहुत सी खसूसियात। हाँ हम ये कहते हैं कि इंसान थे, नूर नहीं थे, लेकिन बाद लोग गलत फहमी में क्या समझ गए, हम नूर नहीं मानते तो क्या समझ गए, हमारे जैसा इंसान मान लेते समझ, नहीं नहीं हमारे जैसे नहीं थे, अल्लाह के रसूल की बहुत सी खसूसियात थी, जिनमें से एक खसूसियत यह है कि अल्लाह के रसूल का दिल नहीं सोता था। अल्लाह के रसूल की यह भी खसूसियत थी कि जैसे हम सामने से देखते हैं ना, अल्लाह के रसूल पीछे से भी देखते थे बगैर सर पलटाए। जैसे हम सामने दो आंखें हम ना है ना, अल्लाह के रसूल को क्या था, पूरा 90 डिग्री का फासला था अल्लाह के रसूल, वो दोनों तरफ देखते थे, अल्लाह ताला ने दिया था। तो हम जैसे का माना क्या नहीं है, हम जैसे नहीं है, हमारा मतलब यह है कि इंसान थे, तुमने जो अल्लाह के लिए इलाहियत में, इलाहियत में जो शामिल कर दिया वो नहीं थे, वरना तो उनकी खसूसियात उनकी शान निराली है। तो गर्ज के ये तमाम सवालात वो हैं जो कि क्या है, अम्मा आयशा ने किए थे, और अम्मा आयशा से भी अल्लाह के रसूल ने बहुत से सवाल किए थे। ये भी एक चैप्टर बन सकता है, लेकिन बहुत लंबा हो जाएगा, शायद अगला रमजान पहुंच जाए अम्मा आयशा की सीरत पहुंचते पहुंचते। इस हैसियत से हम इंशाल्लाह क्या है, इसकी बात की जिंदगी के चंद वाकयात पे बिइज़्निल्लाह मुताला करेंगे अगले मजालिस में। हाज़ा वबिल्लाहि तौफीक सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद, अस्अलुल्लाहा ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्मिन फस्तग़फिरु इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम। जी इद्दत नहीं, ईला कसम खा सकते हैं यहाँ तक, औरत तो क्या भी नहीं।
भाई सवाल तुम्हारा एक मिनट का है, जवाब मेरा एक घंटे का है, कौन सुनेंगे? ये सब मसाइल क्या हैं, तफसील कानून जाने तो मालूम होते। आज क्या है, ना औरत जानती अपने हुकूक ना मर्द जानता, दोनों जाहिला हैं। तुम्हें गाड़ी देखे भी नहीं, बैठे भी नहीं सीट पर, सीधा जाको शोरूम से उठा ले को चलाएंगे, बोले तो क्या करेंगे, गुड़गे फोड़ेंगे या तो गाड़ी फोड़ेंगे? वो मामला आज के मियां बीवी का, शादी क्या है, क्या हुकूक है, शरीयत क्या बोलती है, बीवी की हद क्या है, शौहर की हद क्या है, ये तमाम चीज़ें जान को, एक वर्कशॉप में शामिल हो को, उलमा से पूछ को शादी करना। इन्हें जाता बेधड़क किसे पसंद करा ले ले वो भाग जाता, बाद में कहते जाओ मंदिर में भी कर लेता, कभी चर्च में भी कर लेता, कभी मस्जिद में भी कर लेता। उसके बाद दो महीने के बाद रो ले को, पला ले को, चेहरा लाल कर ले को आता, काईकू कराया की, काईकू पकड़ा की, बर्बाद होगा। खैर घुमर बाद बूढ़े फूटेंगे यानी तो तू फूटेगा, तुझे मालूम ही नहीं था। ये मामला हमारे मियां बीवी का है। हर शादीशुदा फर्द को अपने अपने हैसियत से शरीयत उनको क्या बोलती है सीखना, दो तरफा भी झालक है। अब माँ अपने बच्चे को ले जाती है तो जब अनबन हो जाए तो बच्चों के हुकूक क्या है, अल्लाह ताला पूरा एक रुकू बोला है बकरा में, एक रुकू। नमाज की उतनी कैफियत नहीं बयान किया जितना तलाक और तलाक के बाद बच्चों के तहफ्फुज का सिलसिला अल्लाह ताला बनाए। वल वालिदा तो युर्दिना औलादहुन हौलैन कामिलैन लिमन अराद अन युतिम अर्रदाअ व अलल मौलूद लहु रिज़्क़ुहुन व किस्वतुहुन बिल मारूफ ला तुकल्लफु नफ्सुन इल्ला वुसअहा ला तुदार्र वालिदतुन बिवलदिहा व ला मौलूदुन लहु बिवलदिह व अलल वारिसि मिथ्लु ज़ालिक फइन अरादा फिसालन अन तराज़िन मिन्हुमा व तशाउरिन फला जुनाह अलैहिमा व इन अरदतुम अन तस्तर्दिउ औलादकुम फला जुनाह अलैकुम इज़ा सल्लमतुम मा आतैतुम बिल मारूफ वत्तक़ुल्लाहा व अलमू अन्नल्लाहा बिमा तअमलून। ये पूरी इतनी लंबी एक ही आयत है, ये आयत दैन लंबी है, उसके बाद एक आयत गशिया लंबी है, उसके बाद की तीसरी लंबी आयत कुरान की आयत है जिसमें पूरा जिक्र करा। एक माँ प्रॉब्लम हो जाए दो जने का, मियां बीवी का, तो दो साल की मुद्दत तक माँ दूध पिलाए, अगर दूध पीता बच्चा औलाद की शक्ल में है तो। अब उन्हें गुस्से में आ गई, उन्हें बोलती जी बच्चा तुम्हारा नहीं, कहती मैं क्यों दूध पिलाऊं, कट गए ना गिले रहता का तू भी मैं भी तू बोल रहे थे, लेकिन अब कटने में क्या हो जाता, औलाद क्या होते, परेशानी में आ जाती। तो अल्लाह ताला शौहर मियां बीवी के कटने से ज्यादा औलाद के तहफ्फुज़ के लिए जोर दिया, तो उनके अहकाम रखे कि ऐसा हो जाए। पहला सेशन क्या, माँ दूध पिलाओ तुम्हें एडजस्ट कर लेना, तुम्हें क्या बोलना, दूसरी जगह जाको औरत को रखो दूध पिलाया तो कितना खर्चा आएगा, वो खर्चा मैं तुम ना देता, तुम्हें दूध पिला दे अल्लाह के वास्ते मेरे बच्चे को, ये मान लिया दो जने तय कर लिया। नहीं नहीं मैं ही दूध पिलाऊंगी, नहीं तुम्हारा नहीं, अब झगड़ा होगा, नहीं मैं नहीं पिलाती बोली, तो दूसरा सेशन दिया। तब दोनों मिलकर डिसाइड कर लेना, हमें दोनों पैसा डाल को किसी एक को रखो दूध पिला लेंगे, किसी औरत को उसे दे देंगे, तुम्हें आधा दो, तुम्हारा भी बच्चा है उनका ही बच्चा है, जरा जरा बांट लेंगे। फिर दोनों को अल्लाह नसीहत करता है, देखो शौहर का ही बच्चा है बोल को बीवी जुल्म ना करे, और शौहर को बोलता है बीवी का बच्चा है बोल को तू जुल्म ना कर बीवी को, दोनों हद में रखो, अपने आप को सुलझा। तो ले को जाने का खिस्सा नहीं, पहले ये तीन स्टेप थी। अगर दूध पीता बच्चा नहीं है तो औलाद का सबसे ज्यादा हकदार क्या है, मां है। लेकिन मां को ये हिदायत दी गई है कि लड़ाई झगड़ा हो गया बोल को बाप के खिलाफ बोल बोल को, इन्हें बड़ा होता ही पहले उठा ले तो तलवार इसे चाहता मार रहे, पैसा बना को नहीं छोड़ना। वो जो हक है वो हक उनका बाप का रंगाज, नाम कहाँ गया तभी इसका बाप का नामित लगेगा, हाँ विरासत इससे जाएगी, बेटा उसका कहलाएगा। तुम्हें मनमा नहीं करोगे इसकी तभी दूसरे शोहर से शादी कर ले को वो शोहर का नाम दे डालते जाको, बहुत बड़ी गलती, जो हराम निस्बत दी उस पर अल्लाह की लानत बोले लगे उसे। तुम्हें निस्बत उसे देना जिससे इन्हें पैदा हुआ, तुम्हारे गुस्से के वास्ते धौतेला बाप आया उससे जाको लगा छोड़ डाले बोलेगा तो ये तुम्हें जानते बूझते हराम करी करे बोलो मतलब।
تو یہ اصول پورے بتائے. پھر بچہ بڑا ہو گیا شعور تو بچے کے اختیار میں دیا, تو کہاں رہتا ہے, تو یہ کون پسند ہے, تو آئے. اور بچہ بڑا نہیں ہوتا ہے اور ماں پوری خوشدلی سے ذمہ داری اٹھاتی ہے تو تم نہ مکلف کرے. بچے کا جتنا پیسہ اس زمانے کے لحاظ سے ہوتا ہے ایک بچے کو کھانے پینے کے واسطے, اتنا پیسہ ماہانہ اسے دینا, تمہیں اسے بولتے نان نفع, وہ برابر دینا. بیوی کا ہوتا نہیں تمہارے اوپر, بیوی کا طلاق ہو گئی, عدت ختم ہوئی, وہاں سے ختم تمہارا قصہ. لیکن بچہ تمہارا ہے جسے انہیں پالتی ہے نا, تو اس کے استعمال اگر کہیں بات چیت ہو کے رضامندی سے کیا ہوتا ہے, بیوی بولتی ہے نہیں بھائی میرے ہاتھ سے ہوتا نہیں پالنے, میں دوسرے شوہر سے شادی کر کو اپنی زندگی گزار دوں, تمہیں پال لو تو تم لے سکتے ہو. اس وقت جب بچہ سن شعور کو پہنچ جائے تو پھر اس کے بعد اس کا قصہ مانا جائے گا, وہ کہاں رہتے ہیں, اب وہ چاہ کے آتے ہیں تو آنے. یہ سسٹم ہے اصل میں جس کو شریعت نے ہم پہ لاگو کیا ہے. اب کوئی ایماندار عورت ہے, اللہ رسول کو مانتی ہو, تو اس کو ضروری یہ ہے کہ وہ اس پر چلے, اس کنڈیشن پہ جانا کوئی بھی اپنی من مانی نہیں کر سکتا. آئے گی قوانین میں اللہ تبارک و تعالی ہر ایک چھوٹا بڑا مسئلہ بتایا ہے کب کیا کرنا چاہیے. تو آپ جیسے بولے یہ لے کے چلے گی, اس کا کوئی حق نہیں ہوتا, اس وقت حکمائن فیصلہ کریں گے. اگر کوئی بزید ہے, شوہر نہیں چاہتا اور ماں بولتی ہے کہ میں اپنے بچوں کو لے جاؤں گی, تو کوئی حکم بنانا پڑے گا آپ کو, کوئی کیا ہے میڈیئیٹر دونوں کا, جو کوئی فیصلہ کرے گا آپ کے درمیان, اس کو ماننا چاہیے. یہ خود قرآن کی تعلیم ہے. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا, تمہارے خاندان سے ایک حکم کو بلاؤ, ان کے خاندان سے ایک بڑے آدمی کو بلاؤ, پھر دونوں بیٹھ کے جو فیصلہ کریں گے اس کو مان کے چلو, پھر آگے جا کے اس میں تمہاری بقا ہے. جیسے شادی تمہاری من مانی سے نہیں ہوتی, ایک ولی دو گواہ ملے تو نہ ہوتی, ایسے ہی یہ پرابلمز بھی ہمیشہ کیا ہے, اپنے بڑوں کو لے کے اگر کرتے تو مسائل پیدا نہیں ہوتے. آج کی ایسی خود مختار اولاد ہے کیا, شادی ہونے سے پہلے تو مانتا نہیں بابا کا, شادی ہو کے بعد مانے گا, انہیں کہیں مانے گا. تو یہ سر کا درد ہے اصل مسئلہ ہمارا. اللہ خیر کرے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.